तो जब केवल 3 से 4 दिन रेफ्रिजरेशन के साथ भी इसका शेल्फ लाइफ है, तो आप कैसे इसको मतलब मैनेज कर पा रहे हैं? मतलब तुरंत मार्केट को पहुंचाना होगा आपको। हाँ, जैसे हमारी सुबह कटिंग होती है तो उसी दिन पैकिंग करके हम लोग उसको शिप कर देते हैं सेम डे। और नेक्स्ट डे वो सुबह हमारे कस्टमर्स तक पहुंच जाता है। क्या बात है। और ये शिपिंग होता है, इसमें भी आपको रेफ्रिजरेटेड वैन्स में भेजने पड़ते हैं? नहीं, रेफ्रिजरेटेड वैन्स में भेजने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हम इसमें आइस यूज़ करते हैं पैकिंग में। अच्छा। और मोस्टली जहाँ तक है ये रात को ही हम लोग शिप करते हैं। अच्छा, ओवरनाइट शिप हाँ, करते हैं ओवरनाइट। और सुबह तक माल कस्टमर तक पहुंच जाता है।